ओके, नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे कंपोनेंट की बात करें तो वो है हमारा रैम। एंड रैम की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आपके यहाँ पे इस्तेमाल करी गई है किंगस्टन फ्यूरी की रेनेगेड 48GB 7200 MTS रैम, जो कि आपकी नॉन बाइनरी किट हम इसको बोल सकते हैं। एंड आपने सुना होगा यार 16GB 8GB 32GB की रैम किट जो है वो आती हैं, बट यहाँ पे आपको 24GB की दो रैम जो है वो देखने को मिल जाती है, बिकॉज जैसे कि मैंने आपको बोला यहाँ पे आपको नॉन बाइनरी रैम जो है वो देखने को मिलती है। एंड साथ के साथ आपको यहाँ पे RGB का सपोर्ट जो है वो भी देखने को मिल जाता है। तो 4K एडिटिंग वगैरह अगर आपको करनी है तो मेरे हिसाब से 48GB की रैम जो है वो काफ़ी सफिशिएंट आप लोगों के लिए होने वाली है।